Hello students, today we are going to study simple harmonic motion. The name itself is simple. Bache, this is one of the basic motion of the subatomic molecules. Why I have picked up this particular topic? क्योंकि ये हमारा एक ऐसा concept है जो 11th में तो आपका ये full fledged chapter है but in 12th also we need. If I talk about कि 11th के कितने concepts मुझे 12th में चाहिए, so I need only 3 topics. One is vectors, another is simple harmonic motion and third is a waves. अगर आपको ये 3 chapter 11th के आते हैं, तो I can get through in 12th with 95% marks. क्योंकि 11th की और physics जो है, वो हमारी entrance में तो आती है, but 12th की overlapping में नहीं आती. So this topic is very very important from the point of view क्योंकि this is the basic motion. Like if I keep this pen at rest, आपको लग रहा है कि ये pen rest पे है, इसके atoms and molecules rest पे हैं. No, the atoms and molecules of this pen are not at rest. कोई भी object के atoms and molecules rest पे सिर्फ 0 Kelvin पे होते हैं. As we go on increasing the temperature, like the room temperature, we take average room temperature to be 300 Kelvin. तो अगर मैं 300 Kelvin पे किसी भी सब्सटेंस के एटम्स और मॉलिक्यूल्स की बात करूंगी तो दे आर वाइब्रेटिंग सिंपल हार्मोनिकली अबाउट देयर मेन पोजीशन. सो दिस इज बेसिकली द मोस्ट इंपॉर्टेंट मोशन दैट यू नीड टू अंडरस्टैंड फ्रॉम हियर. सो नाउ व्हाट इज द बेसिक रिक्वायरमेंट फॉर सिंपल हार्मोनिक मोशन, दैट सबसे पहले ये होता ही क्या है सिंपल हार्मोनिक मोशन. इफ आई टॉक अबाउट द मोशन देन आई कैन कैटेगराइज मोशन इनटू टू कैटेगरीज. One is the periodic motion, another is non-periodic motion. So periodic motion के बारे में हम सबको पता है that the motion of the earth around the sun, कोई भी swing, कोई भी planets का motion, which is periodic. Now periodic motion can be further of two types. They may be oscillatory motion like that of the swing, like that of the pendulum, or they may be non-oscillatory. Like motion of earth around the sun जो है वो periodic तो है but वो oscillatory नहीं है. But motion of simple pendulum is periodic as well as oscillatory. So from here I conclude one thing that all oscillatory motions are periodic but all periodic motions are not oscillatory. Fine. So now next thing, if I talk about the oscillatory motion, it can be further of two types, harmonic motion and non-harmonic. So harmonic motion is that motion which can be expressed in terms of the harmonic functions of sine and cosine. Maths में आप लोग पढ़ते हैं sine और cosine functions. So if I can represent the motion of an object by means of the sine or cosine function, it will be a repetitive function. So that will be a harmonic motion. And non-harmonic motion means which cannot be expressed in terms of sine or cosine. Then harmonic motion can be further categorized into simple harmonic motion and complex harmonic motion. So simple harmonic motion is a one whose amplitude of motion is constant. So now what is amplitude of the motion? देखिए बच्चे, आपको simple harmonic motion जब भी पढ़ना है, आपको अपने mind में एक pendulum को हमेशा ध्यान में रखना है. कॉम्प्लेक्स हार्मोनिक मोशन का एम्पलीट्यूड ऑफ ऑसिलेशन कॉन्स्टेंट नहीं होता. सो नाउ माई टॉपिक ऑफ कंसर्न इज सिंपल हार्मोनिक ऑसिलेटरी मोशन. सो सिंपल हार्मोनिक मोशन इज रिप्रेजेंटेड बाय मीन्स ऑफ द इक्वेशन वाई इज इक्वल टू ए, इट कैन बी साइन ओमेगा टी, इट कैन बी कॉस ओमेगा टी, and it can be omega t plus phi naught also. So there are the various dynamics of this equation, various parameters are there. So when you keep your simple pendulum in mind, agar aapke paas ek simple pendulum hai, this is a main position of simple pendulum. सबसे पहले हमारा ऑसिलेटरी, कोई भी हार्मोनिक मोशन है इट हैज़ टू बी ऑसिलेटरी. तो ऑसिलेटरी मोशन मीन्स व्हेन द ऑब्जेक्ट मूव्स टू एंड फ्रो और बैक एंड फोर्थ. सो योर स्विंग इज बैक एंड फोर्थ, योर पेंडुलम इज टू एंड फ्रो. सो व्हेन इट इज टू एंड फ्रो और बैक एंड फोर्थ मोशन अबाउट अ फिक्स्ड पोजिशन, सो दैट फिक्स्ड पोजिशन इज नोन एज द मेन पोजिशन. सो मेन पोजिशन इज ऑल्सो नोन एज इक्विलिब्रियम पोजिशन. इक्विलिब्रियम पोजिशन मीन्स जब बॉडी का पे नेट फोर्स जो है वो जीरो है. इक्विलिब्रियम पोजीशन पे बॉडी पे कोई भी नेट फोर्स नहीं होगा. एम जी एक्ट्स डाउनवर्ड, टेंशन टी एक्ट्स अपवर्ड. सो इस पोजीशन पे सिस्टम पे कोई नेट फोर्स नहीं है. सो टी इज इक्वल टू एम जी.
Now, if I displace this bow from its main position, अगर मैं इसको यहाँ पर लेकर जाती हूँ, then in this situation, some external agent has done some work in raising the center of the bob through a height h. तो अब इस center of bob को हमने h height से raise किया. So as a result of it, जो work मैंने किया, that is stored in the bob in the form of its gravitational potential energy, to which you know as mgh. So at this extreme position, this is known as extreme position. So this is my main position A, B is the extreme position. So aap pendulum ke bob ko mean se extreme le gaye. Now when you release it, release means agar aap apne is bob ko chhod diya, so it will come back to its mean positions. Why it will come back to mean position? And will it always come back to mean position? See, if I take this pen, I displace it, and now I release it, it is not coming back to mean position. Why? And pendulum आपने देखा होगा, there is a string, there is a bob, और जब आप उस bob को यहाँ पर ले जाके छोड़ते हैं, तो it comes back to mean position. तो कोई भी body oscillate तब करेगी, oscillatory motion के लिए सबसे पहली requirement है that it should come back to its mean position. Means कोई force ऐसा होना चाहिए which should be directed towards mean position and away from the displacement, in the direction opposite to the displacement. So if I have given displacement towards positive direction, say I choose this as positive, this as negative, तो अगर मैंने displacement positive दी है, तो there must be a force which should act opposite to the displacement, तभी ये body वापिस आएगी. So the first and foremost condition for the simple harmonic motion is a force of the type which should be proportional to minus x should act on the system. ऐसा force जिसका magnitude जो है वो तो displacement के proportional होना चाहिए. Like अगर आपने 2 सेंटीमीटर डिस्प्लेस किया, 5 किया, 5 में फोर्स ज़्यादा होना चाहिए, 2 में फोर्स कम होना चाहिए. एंड दिस फोर्स शुड बी डायरेक्टेड ऑपोजिट टू द डिस्प्लेसमेंट. सो इफ दिस कंडीशन इज देयर, सो मिनिमम कंडीशन फॉर अ बॉडी टू ऑसिलेट, कंडीशन फॉर ऑसिलेटरी मोशन हैज टू बी द एग्जिस्टेंस ऑफ दिस काइंड ऑफ फोर्स. जैसे F is equal to minus kx. If I remove the proportionality constant, so this proportionality constant will be k. And k in general terms is known as spring constant, जिसे आप force per unit length भी बोलते हैं. So अब हमारे पास अगर कोई इस टाइप का फोर्स है जो कि डिस्प्लेसमेंट की डायरेक्शन के ऑपोजिट लग रहा है, बट मैग्नीट्यूड उसका प्रोपोर्शनल टू डिस्प्लेसमेंट है, सो दिस फोर्स विल ब्रिंग द सिस्टम बैक टू इट्स इनिशियल पोजीशन. सो इफ आई लिस्ट द फोर्सेस ओवर हियर, टेंशन टी अभी भी वैसे ही लग रही है, एम जी इज एक्टिंग स्ट्रेट डाउनवर्ड. नाउ आई टेक द कंपोनेंट्स ऑफ एम जी, वन इन द डायरेक्शन ऑफ टेंशन. इफ दिस एंगल इज थीटा, ये एंगल भी मेरा क्या होगा बच्चे, थीटा. So this will be mg cos theta and this will be mg sin theta. I am drawing the diagram again on the next page so that it becomes clear to you. And this is pendulum at its main position. Main position means equilibrium position, jahan pe body pe koi bhi resultant force nahi hai. This is the extreme position. Extreme position means मैंने body को displace किया, उसकी main position से disturb किया, तो उसके जितने भी forces थे उनमें से कोई एक force जो है that will behave like the necessary restoring force. एक बात हमेशा ध्यान रखेंगे बच्चे, restoring force कोई extra force नहीं लगेगा, जो forces लग रहे हैं उनमें से जो फोर्स मेन पोजीशन की तरफ एक्ट करेगा, दैट फोर्स विल बिहेव लाइक द नेसेसरी रीस्टोरिंग फोर्स. कैन यू थिंक ऑफ एनी अदर ऑसिलेटरी मोशन इन योर डे टू डे लाइफ? बताइए बच्चे, पेंडुलम के अलावा. पेंडुलम तो चलो हम लैब में देखते हैं. बंटा सबने पिया, बंटे की बॉटल मार्केट में जाके पीते हैं सोडा, नींबू सोडा जिसको हम नॉर्मल लैंग्वेज में बोलते हैं. हैव यू सीन दैट मार्बल, उसके अंदर जो एक मार्बल होता है, द वेंडर प्रेसेज इट डाउन. तो जब आप उसको प्रेस डाउन करते हैं, इट इमीडिएटली कम्स बैक एंड इट ऑसिलेट्स फॉर सम टाइम. दैट इज उसकी इनिशियल कुछ ऑसिलेशन जो हैं, दे आर सिंपल हार्मोनिक. बाद में उसका एम्पलीट्यूड गोज ऑन डिक्रीजिंग एंड दैट बिकम्स अ डैम्प्ड ऑसिलेशन.
विल टॉक अबाउट दैट ऑल्सो. सो उसमें रिस्टोरिंग फोर्स कहाँ से आया, वाई दैट मार्बल इज ऑसिलेटिंग, कैन यू थिंक ऑफ द ओरिजिन ऑफ रिस्टोरिंग फोर्स. बट माई पॉइंट इज कि पेंडुलम के केस में एम जी साइन थीटा रिस्टोरिंग फोर्स है, तो रिस्टोरिंग फोर्स का ओरिजिन कुछ भी हो सकता है, बट द फोर्स शुड ऑलवेज बी ऑफ द टाइप F should be proportional to minus kx. जब भी हमारे पास इस टाइप का कोई फोर्स होगा, that will behave like restoring force. So आपके बंटे की बॉटल में क्या होता है, there is a gas inside, और आप क्या करते हैं, when you press it down, you decrease the volume. तो आपकी ideal gas equation क्या होती है, PV is equal to RT. At constant temperature, PV is constant. तो आप क्या करते हैं, जब आप उसको press down करते हैं, तो थोड़ा सा उसका volume क्या करते हैं, decrease. जब उसका वॉल्यूम डिक्रीज होगा तो प्रेशर क्या हो जाएगा, इंक्रीज. देयर इज अ गैस, कार्बन डाइऑक्साइड होती है उसमें फिल्ड होती है, दैट इज अंडर प्रेशर. सो प्रेशर इंक्रीजेस एंड दैट इंक्रीज इन प्रेशर, जो अपवर्ड प्रेशर है, दैट प्रोवाइड्स अ नेसेसरी रिस्टोरिंग फोर्स. सो रिस्टोरिंग फोर्स का ओरिजिन स्प्रिंग के केस में, स्प्रिंग के केस में अगर आप एक स्प्रिंग को डिस्प्लेस करते हैं, स्प्रिंग की अपनी नेचुरल लेंथ पे देयर इज नो रिस्टोरिंग फोर्स. द मोमेंट यू डिस्प्लेस दिस स्प्रिंग फ्रॉम इट्स मेन पोजिशन, इलास्टिसिटी ऑफ द स्प्रिंग कम्स इन टू पिक्चर. तो इलास्टिसिटी क्या करेगी, अगर आप इस ब्लॉक के फोर्सेज लिस्ट करेंगे, एम जी डाउनवर्ड, नॉर्मल रिएक्शन अपवर्ड, नी मीन पोजिशन है, नेचुरल लेंथ है स्प्रिंग की, स्प्रिंग की नेचुरल लेंथ पे इलास्टिसिटी का कोई रोल नहीं आता. सो द ब्लॉक इज एट रेस्ट द मोमेंट आइदर यू एक्सपैंड इट और यू कंप्रेस इट. जब आप इसको पुल करते हैं या पुश करते हैं, द इलास्टिसिटी, वॉट इज इलास्टिसिटी, इलास्टिसिटी इज अ प्रॉपर्टी विच अपोजेज एनी चेंज इन द कॉन्फिग्रेशन. आई टोल्ड इन वन ऑफ माई वीडियोज कि एवरी सिस्टम अपोजेज द चेंज इनर्शिया, तो एंड दैट इनर्शिया बेसिकली एक्सप्रेसेज इन द डिफरेंट फॉर्म्स. तो स्प्रिंग के केस में वही इनर्शिया जो है वो इलास्टिसिटी की फॉर्म में अपेयर हो रहा है, दैट स्प्रिंग अपोजेज द चेंज इन लेंथ. तो इलास्टिसिटी की वजह से आपके पास एक रिस्टोरिंग फोर्स आएगा. दिस रिस्टोरिंग फोर्स एक्ट्स टूवर्ड्स द मेन पोजिशन. इफ यू कैन सी that this is the restoring force and it is acting towards the main position. आपने body को displace किया towards positive direction और restoring force हमारा लगेगा in the negative direction. You have to choose one direction as positive and one direction as negative. So if your displacement is in the positive direction, your restoring force will be in the negative direction. So ये spring के case में origin of restoring force क्या हुआ, elasticity. पेंडुलम के केस में ओरिजिन ऑफ रिस्टोरिंग फोर्स क्या हुआ, कंपोनेंट ऑफ वेट, दैट इज एम जी साइन थीटा. एम जी साइन थीटा प्रोवाइड्स द नेसेसरी रिस्टोरिंग फोर्स. यू कैन सी दैट दिस इज एम जी साइन थीटा विच इज एक्टिंग टूवर्ड्स द मेन पोजिशन. सो अब जो हमारा एस एच एम को डील करने का एक जनरल, कोई भी आपके पास सिस्टम है जो इक्विलिब्रियम में है, आप उसको इक्विलिब्रियम से डिस्प्लेस करते हैं, इट मे ट्राई टू कम बैक टू दैट पोजिशन अगेन. अगर वो वापस आने की कोशिश करता है, इफ देर इज सम फोर्स ऑफ द टाइप माइनस के एक्स, देन इट विल हैव अ टेंडेंसी टू कम बैक टू इट्स मेन पोजिशन. उस टेंडेंसी की वजह से इट विल कम बैक टू इट्स मेन पोजिशन. और अगर उसके पास इनर्शिया है, दैट इज अ इनर्शिया ऑफ मोशन है, तो इट विल नॉट स्टे एट मेन पोजिशन. बिकॉज ऑफ इनर्शिया ऑफ मोशन, इट विल गो टू द अदर एक्सट्रीम एंड अगेन रिस्टोरिंग फोर्स विल कम एंड दिस प्रोसेस कंटिन्यूज एंड दिस इज हाउ द पेंडुलम ऑसिलेट्स. तो हमें यहाँ पे दो चीज़ें क्लियर हुई कि एक्सट्रीम पोजीशन पे इसके पास टोटल एनर्जी जो है वो हमारी क्या है, इन द फॉर्म ऑफ पोटेंशियल एनर्जी. और जब आप इसको रिलीज करते हैं, इट्स पोटेंशियल एनर्जी स्टार्ट्स गेटिंग कन्वर्टेड इनटू द काइनेटिक एनर्जी. अगर मैं इस पेन को ऊपर से छोड़ देती हूँ तो इट कम्स डाउन, सो इट एक्वायर्स वेलोसिटी बिकॉज ऑफ द ग्रेविटी. सो दैट इज द ग्रेविटी इज डूइंग द वर्क ओवर हेयर. सो एक्सट्रीम पोजिशन पे टोटल एनर्जी मेरी क्या है, पोटेंशियल एनर्जी. और मेन पोजीशन पे टोटल एनर्जी मेरी क्या है बच्चे, काइनेटिक एनर्जी. सो दिस इज एम जी एच विच विल गेट कन्वर्टेड इन टू हाफ एम वी स्क्वेयर एंड दैट एम जी एच. यहाँ पर मेरे पास जो नेट फोर्स है वो एम जी साइन थीटा है. सो एनर्जी कॉन्फिग्रेशन को हम अलग डील करते हैं. पहले मैं आपको एक एस एच एम का जनरल अप्रोच टू फाइंड द टाइम पीरियड बता रही हूँ. तो जब हमारे पास एफ इज इक्वल टू माइनस के एक्स का कोई फोर्स एक्ट करता है, this is f is equal to minus kx and this is a net unbalanced force. जो भी force है आप उसको लिख लीजिए, जैसे pendulum के case में mg sin theta है तो आप इधर mg sin theta लिखेंगे. अभी मैं आपको एक general treatment बता रही हूँ. so this is minus kx, so a is equal to minus k by m into x
अगर मैं इसको डिफरेंशियल फॉर्म में लिखूं तो एक्सेलरेशन इज अ डबल डेरिवेटिव ऑफ डिस्प्लेसमेंट, सो कैन बी रिटन एज डी टू एक्स बाई डी टी स्क्वेयर प्लस के बाई एम इन टू एक्स. दिस इक्वेशन इज नोन एज द डिफरेंशियल फॉर्म ऑफ एस एच एम. सो डी टू एक्स बाई डी टी स्क्वेयर प्लस के बाई एम इन टू एक्स इज इक्वल टू जीरो. अब जो भी हमारा कोफिशियंट ऑफ एक्स होता है बच्चे, उसको हम पुट करते हैं ओमेगा स्क्वेयर. सो डी टू एक्स बाय डी टी स्क्वेयर, डी टू एक्स बाय डी टी स्क्वेयर प्लस के बाय एम इन टू एक्स इज इक्वल टू जीरो. जो ये कोफिशियंट है दैट शुड बी सब्स्टिट्यूटेड एज ओमेगा स्क्वेयर. वॉट इज ओमेगा? ओमेगा इज एंगुलर फ्रीक्वेंसी, एंगुलर वेलोसिटी, वॉट एवर यू कॉल इट. सो ओमेगा इज अंडर द रूट के बाय एम एंड ओमेगा कैन बी रिटन एज 2 पाई बाय टी. वेयर हैव यू गॉट दिस 2 पाई बाय टी? ओमेगा इज डी थीटा बाय डी टी. सो इन वन फुल रिवोल्यूशन कितना एंगल कवर होता है? 2 पाई. टाइम टेकन टू कंप्लीट वन फुल रिवोल्यूशन इज टी. सो यू गेट ओमेगा इज डी थीटा बाय डी टी. सो ओमेगा इज अंडर द रूट के बाय एम एंड इट इज ऑल्सो इक्वल टू 2 पाई बाय टी. सो टी इज इक्वल टू 2 पाई अंडर द रूट एम बाय के, टू विच द मोस्ट जनरल एक्सप्रेशन ऑफ द टाइम पीरियड ऑफ एस एच ओ दैट इज अ सिंपल हार्मोनिक ऑसिलेटर वी राइट इट एज इनर्शिया फैक्टर अपॉन स्प्रिंग फैक्टर. सो दिस इज द एक्सप्रेशन फॉर टाइम पीरियड. तो बच्चे हमने इसको उठाना कहाँ से है? आपने सबसे पहले सारे फोर्सेज लिस्ट करने हैं. जो फोर्स मेरा लगेगा मेन पोजिशन की तरफ, अनबैलेंस्ड फोर्स, दैट विल बिहेव लाइक रिस्टोरिंग फोर्स. सो दैट फोर्स शुड बी ऑफ द टाइप एफ इज इक्वल टू माइनस के एक्स. तो जब आपके पास एफ इज इक्वल टू माइनस के एक्स आ गया, राइट इट इन जनरल एफ इज इक्वल टू एम ए. जब आप इसको एफ इज इक्वल टू एम ए लिख देंगे तो आपके पास ये फॉर्म आ गई, एम ए इज माइनस के एक्स, ए इज माइनस के बाय एम एक्स. तो आपके पास जो भी कोफिशियंट ऑफ एक्स है, द अप्रोच सेज कि आप एक्स के कोफिशियंट को आप के बाय एम, यहाँ पर के बाय एम आया क्योंकि मैंने जनरल एक्सप्रेशन लिया. अगर आप एम जी साइन थीटा लिखेंगे तो कुछ और आएगा. इट विल डिपेंड अपॉन द ओरिजिन ऑफ रिस्टोरिंग फोर्स. तो आपके पास जो भी एक्स का कोफिशियंट आए उसको आप ओमेगा स्क्वायर पुट कीजिए. ओमेगा स्क्वायर से ओमेगा मिल गया, ओमेगा से 2 पाई बाय टी एंड हेंस यू गेट द टाइम पीरियड ऑफ एनी सिंपल हार्मोनिक मोशन. दिस इज वन, ओनली वन आर्ग्यूमेंट एंड वेरी वेरी स्मॉल. इसमें भी मैंने आपको कंडीशंस ऑफ एस एच एम में सिर्फ एक ही कंडीशन बताई है, दैट देयर शुड बी सम काइंड ऑफ रिस्टोरिंग फोर्स एक्टिंग ऑन द सिस्टम. सो बच्चे वील कंटिन्यू इन द नेक्स्ट वीडियो अबाउट द एनर्जी कंसिडरेशन, हाउ द कन्वर्जन ऑफ एनर्जी टेक्स प्लेस फ्रॉम पोटेंशियल टू काइनेटिक, टोटल एनर्जी, देयर वेरियस ग्राफ्स. सो ऑल ऑफ यू मस्ट डू दिस सिंपल हार्मोनिक मोशन थरली बिकॉज दिस इज वन ऑफ द टॉपिक्स दैट वी नीड ऑफ एंड ऑन इन मोस्ट ऑफ द चैप्टर्स इन 12th ऑल्सो एंड इन 11th ऑल्सो. इट इज़ अ बेसिक ऑफ द वेव मोशन. सो यू मस्ट डू दिस चैप्टर. इट्स अ स्मॉल स्वीट प्यारा सा एक चैप्टर है जो कि बहुत स्कोरिंग है एंड ईजी है. थैंक यू.